एक किसान के पास बहुत सारे रंग बिरंगे तोते थे। हर रोज सब तोता आम ले आते और किसान मजे से खाता। लेकिन एक तोता कभी आम लाने नहीं जाता। क्यों? क्योंकि वो उसी में हिस्सेमेन उस पर चिल्लाता है और एक दिन मारने लगता है। बेचारा तोता डर के भाग जाता है। वो एक ऊंची छतन पर चढ़ जाता है और बिना सोचे कूद जाता है। वो गिरता है और एक झटके में अपने पंख फैलाता है, उनकी कोशिश करता है और उड़ जाता है। अब वो खुश होकर हमले आता है किसान के लिए, लेकिन फिर अचानक रोना शुरू कर देता है। क्यों? क्योंकि आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। ऐसी प्यारी कहानियों के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें।